हेलो दोस्तों, खान इलेक्ट्रॉनिक वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आज मेरे पर रियलमी का टीवी आया है, इसमें स्टैंड बाई की दिक्कत थी तो हम इसे रिपेयर कर रहे थे। रिपेयर हुआ नहीं क्योंकि इसकी मेन चिप शॉर्ट है। इसमें हम नया मदरबोर्ड इंस्टॉल करेंगे। जैसे कि ये नया मदरबोर्ड है, हमने इसको सर्विस सेंटर से मंगवाया है। अगर आपको ये नया मदरबोर्ड चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में अपना फ़ोन नंबर डालिए, वहाँ से आपको कांटेक्ट करके आप तक मदरबोर्ड पहुँचवा देंगे। देखिए दोस्तों, मैं कैसे इसमें मदरबोर्ड नया लगाता हूँ। जैसे कि इसके सारे जग निकाल लेने हैं। ये पट्टे को हो सके जितना आराम से हो सके उतने आराम से निकालिएगा। ये पट्टे में दिक्कत सही है। इसके दोस्तों, ये इसका पुराना मदरबोर्ड है और ये नया मदरबोर्ड है। दोस्तों, आपको लगाने टाइम देखना है कि आपके जो सारे कनेक्टर हैं आप सही से लगाएं, कहीं शॉर्टिंग ना हो, क्योंकि जो ये मदरबोर्ड है दिक्कत ना आना चाहिए इसमें। जैसे कि दोस्तों, सारे इसके वायर लग चुके हैं। हम इसमें तार सप्लाई लगाएंगे। ये हमने इसका वायर लगाया। जैसे कि दोस्तों, इसकी स्टैंड बाई की लाइट जल चुकी है। इसका हम ऑन करेंगे। ओके दोस्तों, जैसे कि इसमें पिक्चर खुल चुका है। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।